अगर आप कारोबार करके बेतहाशा पैसे कमाना चाहते हो तो 3 ऐसे बिजनेस आइडिया आपको बता रहा हूँ जो आपकी सोच से भी कहीं ज़्यादा आप पैसे कमा सकते हैं। इनमें 2 बिल्कुल सिंपल कारोबार हैं, इसमें इतना तजर्बे की भी ख़ास ज़रूरत नहीं है, और एक काम इनमें से थोड़ा मुश्किल है इसलिए कि उसकी लागत कुछ ज़्यादा है। उसको एक आम बंदा यानी कम पैसे वाला बंदा नहीं कर सकता। कारोबार सादा है लेकिन उसमें पैसे ज़्यादा लगते हैं। मुश्किल इसलिए है कि लागत ज़्यादा है। तो पहले नंबर पे जिसकी लागत ज़्यादा है वो है टाल। टाल में इतने पैसे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हो। ये मैं उस टाल की बात कर रहा हूँ जिसमें गार्डर, टियर, लकड़ियाँ, बल्लियाँ, खाने, छतों के लिए शापर और बड़े बड़े जो टूचैन, रस्से, चारपाइयाँ, बच्चों के झूले, ये चीज़ें टाल में शामिल होते हैं। उसको टाल कहा जाता है, जिसमें तमाम छतों का सामान या मिसाल के तौर पर ज़मींदारों के कुछ सामान भी उसमें दस्तयाब होते हैं। तो ये काम थोड़ा मुश्किल इसलिए है कि इसमें अगर पहली बार भी कोई स्टार्ट करना चाहता है तो इसमें बड़ा पैसा लग जाता है। हर आम बंदा इसको अगर 2-3 मिल के कर ले तो अलग बात है, लेकिन एक बंदा आसानी से नहीं कर सकता है। तो दूसरा जो कारोबार है पैसे वाला है वो है बच्चों का खिलौना। इसमें आपका 50 रुपए वाला आइटम 500 में भी बिक सकता है और 100 वाला आइटम 600-700 में भी बिक सकता है। ये मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ कि इसमें एक आधे आइटम के अलावा इनकी कीमत 100, 150, 200 से ऊपर नहीं है, लेकिन ये आइटम हज़ारों में बिक जाते हैं। और तीसरे नंबर पे मोबाइल एक्सेसरी। इस चीज़ को भी लोग सीरियस नहीं लेते हैं, लेकिन इसमें जो पैसा है शायद आप सोच भी नहीं सकते हो। अगर एक चार्जर आप 600 से लेकर 900, 1000 तक लेते हो तो आपका क्या ख्याल है कि उसका असल कीमत क्या है? अगर एक मोबाइल कवर आप 200, 250, 300 का लेते हो वो शायद के टोटल ये ऐसे चीज़ें 50 से 30 रुपए तक आ जाते हैं। अगर किसी ने पैसे वाला कारोबार करना है, अगर कोई ये सोचता है कि मैंने ज़्यादा पैसे कमाना है, तो ऐसे कारोबारों में घुस जाओ। जिस तरह ये 3 कारोबार मैंने आपको बताए हैं, इनमें पैसा है। अगर मेरा ये आइडिया आपको अच्छा लगे तो एक अच्छा सा कमेंट और वीडियो को लाइक ज़रूर करो। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।